हेलो भाई सारे भाई ना राम राम। सर कैसे ऐसे बड़े होंगे भाई। स्वागत हमारी एक और नई वीडियो के साथ। आज भाई अपना ट्रैक्टर लेकर चलते हैं भाई सर्विस कराने के लिए। इसे धो के क्योंकि भाई इसकी करा कर लेकर आएंगे सर्विस। और कुछ टाइम के बाद ये भाई धो जाता है देखो ट्रैक्टर। इसे भाई खड़ा करके और पैसे उसे लेके और आप सभी को मिलते हैं रोड पर चल के। लो भाई देखो फाइनली आए हुए रोड पे, अपना सफ़र कर दिया जारी। मिलते हैं आप सभी को जाके कुछ टाइम के बाद आ जाते हैं दुकान पे। लो भाई कुछ टाइम के बाद अपने ट्रैक्टर को काट दिया सियालिन ने और डीजल फिल्टर विल्टर धो दिए और जाली उली धो के अब मैं लेने आने हमारे ट्रैक्टर का सामान और मिलते हैं। और भाई अपने छोटे भाई की आईडी कर लो फॉलो कल और मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। सर भाई ना राम राम।